Good morning, everyone. Students, I hope you all are doing well at your places. So, students, let's get started with the poem The Voice of the Rain. This poem is written by Walt Whitman. Summary we have already discussed. So, today I'm going to tell this poem with the book NCRT. See, and who art who? Said I to the soft falling shower, which, strange to tell, gave me an answer. As here translated, I am the poem of the earth, said the voice of the rain. Eternal, I rise impalpable out of the land and the bottomless sea. Upward to heaven, winds vaguely, formward altogether, change and yet the same. See, students, the poet here describes a mystical experience. Mystical का मतलब होता है रहस्य वाला. ठीक है, एक poet अपना एक experience share कर रहा है. Once there was a soft shower of the rain. Soft falling. Soft falling का मतलब होता है बहुत प्यार से बारिश गिरते हुए. ठीक है. So क्या हो रहा था? Once there was a soft shower of rain, and that time the poet asked the shower who he was. Poet ने जब बारिश गिर रही थी तो उससे पूछा कि तुम कौन हो, and he was wonderstruck, यानी कि poet बिल्कुल हैरान हो गया when the shower started giving an answer. जब ये स्ट्रेंज विच स्ट्रेंज टू टेल, यानी कि ये बताना बहुत अजीब लगा कि जब जो शोवर है उसने अपना आंसर देना शुरू किया, यानी कि बारिश ने बोलना शुरू किया. द शोवर गेव द आंसर इन हिज ओन लैंग्वेज. जो शोवर है उसने जो आंसर दिया वो अपनी लैंग्वेज में दिया. ठीक है. एंड द पोइट ट्रांसलेट इट फॉर अस, और पोइट वो हमारे लिए ट्रांसलेट करता है. पोइट ने इसको कहा है वॉइस ऑफ द रेन. सो हेयर द वर्ड गिवन हु आर थो, दैट मीन्स हु आर यू. सॉफ्ट फॉलिंग मतलब, सॉफ्ट फॉलिंग का मतलब होता है बहुत आराम से सॉफ्टली गिरते हुए. ओके, नाउ यहाँ पे कहते हैं अब क्या होता है. द रेन सेड दैट इट वॉज द पोएम ऑफ द अर्थ. जब पोइट ने पोएम से पूछा कि हु आर यू, तो रेन ने रिप्लाई किया कि आई एम द पोएम ऑफ द अर्थ. इट सेड, ये बताता है कि इट कीप्स राइजिंग एटर्नली आउट ऑफ द लैंड एंड द बॉटमलेस सी. अब पोएम ने कहा कि मैं एकदम से निरंतर तरीके से, निरंतर रूप से अर्थ से, और जो बॉटमलेस सी है मैं वहाँ पे पैदा होती रहती हूँ. ठीक है, जो बारिश की ड्रॉप्स होती है वो धरती पे बनती हैं और बॉटमलेस सी में बनती है. और वो ये कहती है कि नो वन कैन फील और टच इट व्हेन इट इज राइजिंग. और कहती है कि जब बारिश बनती है, ओके, तो कोई भी उसको ना फील कर सकता है ना टच कर सकता है. इट इज इम्पल्पेबल. इम्पल्पेबल का मतलब होता है दैट कांट टच, दैट कांट सी, जिसको छुआ ना जा सके, ना देखा जा सके. तो बारिश कहती है कि मैं बिल्कुल इम्पल्पेबल हूँ, मुझे देखा नहीं जा सकता, ना मुझे छुआ जा सकता. इट गोज अप टुवर्ड्स हेवन. और बारिश उसके बाद जब वो पैदा हो जाती है उसके बाद वो आकाश में चली जाती है. देयर इट टेक्स अ वेग फॉर्म विच इज़ क्वाइट डिफरेंट फ्रॉम द फॉर्म इन विच इट राइजेस. जब बारिश अर्थ पे और बॉटमलेस सी पे राइज पे जन्म लेती है, देन उसके बाद वो आकाश में चली जाती है, तो वहाँ पे वो एक वेग फॉर्म ले लेती है. वेग का मतलब होता है जहाँ क्लियर ना होना, जो चीज़ क्लियर ना हो. उसके बाद जो बारिश होती है, जैसा वो जन्म लेती है और जैसी वो ऊपर जाती है, वो बिल्कुल दोनों तरफ में डिफरेंट होती है. ठीक है, लेकिन जो बारिश होती है वो अपनी नेचर में सेम रहती है. ठीक है,
यानी कि जब बारिश एक ऊपर जाती है तो एक अनिश्चित सा रूप ले लेती है, ठीक है, जो उसकी वो फॉर्म है, जो उसका रूप होता है जब वो पैदा होती है और जब वो जन्म लेती है, उससे बिल्कुल अलग होती है, ठीक है। लेकिन ये नेचर में, और जब इसकी नेचर में कंपोजिशन होती है तो सेम रहती है, ठीक है। सो यहाँ पे वो कहती है कि सिर्फ बारिश की इट चेंजेस ओनली इट्स फॉर्म, सिर्फ बारिश का रूप बदलता है और उसकी एसेंस, ठीक है, बिल्कुल सेम रहती है। नाउ आई डिसेंड टू लीव द डॉट्स atomies, dust layer of the globe, and all that in them without me was seeds only, latent, unborn, and and forever by day and night I give back life to my own origin. And then यहाँ पे वो कहती है एंड और origin and make pure and beautify it. अब पोइट कहता है यहाँ पे कि द रेन टेल्स द पोइट, अब जो बारिश है वो पोइट को बताती है कि इट कम्स डाउन फ्रॉम द स्काई टू बाथ द अर्थ ड्राइज लैंड। कहती है कि जो डेसेंट, डेसेंट का मतलब होता है डेसेंट, डेसेंट का मतलब होता है नीचे आना, ओके। बारिश अब उसको बताती है कि जब मैं नीचे आती हूँ, मैं नीचे किस लिए आती हूँ, मैं क्योंकि जो वहाँ पे ड्रॉट्स हुए हैं, सूखी जगह है, ओके। लेव, लेव का मतलब होता है धो देना, नहला देना, कि मैं जो सूखी जगह है मैं उनको नहलाने के लिए, जो यहाँ पे ड्राई लैंड्स हो गए हैं, ठीक है, इस ग्लोब पे, इस धरती पे जो भी सूखी जगह पड़ी हुई हैं, ठीक है, धूल की जो डस्ट है, ठीक है, जो डस्ट पार्टिकल्स हैं, ठीक है, इसीलिए मैं उनको नहलाने के लिए ऊपर से नीचे आती हूँ। और वो कहती है इट बार्ट्स ऑल दोज दैट विदाउट इट वर मेयर सीड्स, और वो हर उन चीज को नहला देती है जो कि जो बिना, लाइक जैसे जमीन पे जब बीज पड़े होते हैं, अगर उन पे बारिश ना गिरे, जो सीड्स होती हैं, अगर उन पे बारिश ना गिरे, पानी ना डाला जाए, तो वो सीड ही रहेंगी, वो कभी भी स्प्राउट नहीं बनेंगी, यानी कि पनपेंगी नहीं। तो इसीलिए बारिश कहती है कि मैं ऊपर से नीचे इसीलिए आती हूँ कि जिसको भी मेरी जरूरत है, जो ये सूखी धरती है, मैं उसको नहला सकूं। और जो अगर मैं नहीं आऊंगी तो क्या होगा, जो बीज हैं वो सिर्फ बीज की तरह तरीके से पड़े रह जाएंगे, एंड विदाउट द रेन दे कुड नेवर स्प्राउट इनटू लाइफ, और जो सीड्स हैं वो कभी भी स्प्राउट नहीं बन पाएंगे, ओके। एटोमीज, एटोमीज का मतलब होता है छोटे छोटे पार्टिकल्स, ओके। एंड द लेटेंट, ओके, लेटेंट का मतलब होता है जो ऐसी चीज जो इनविजिबल रहती है, जो हमें दिखाई नहीं देती, ओके। तो अब यहाँ पे कहता है कि अगर बारिश ना हो ना तो कभी भी सीड स्प्राउट नहीं बन पाएंगी, दे वुड हैव रिमेन्ड अनबोर्न, वो बिल्कुल अनबोर्न रह जाएंगी। द रेन सेज दैट इट कीप्स गिविंग बैक लाइफ फॉर एवर टू द अर्थ फ्रॉम विच इट इज बोर्न। अब वो ये कहती है कि बारिश कहती है कि मैं, जो ये अर्थ है, मैं इसको हमेशा लाइफ देती रहती हूँ, ठीक है, जहाँ से इसका जन्म हुआ है। और मैं, जो ये अर्थ है, मैं इसको एक सुंदर, मैं इसको ब्यूटीफुल बना देती हूँ और मैं इसको प्योर बना देती हूँ। नाउ for song issuing from its birthplace after fulfillment wending, wicked or unwicked, duly with love returns. Poet here compares rain to a songbird. A poet in line में अपने गाने को, मतलब बारिश को, एक सॉन्ग बर्ड से कंपेयर करता है। ए सॉन्ग बर्ड लीव्स इट्स नेस्ट विच इज इट्स बर्थ प्लेस। एक जो सॉन्ग बर्ड होता है, ठीक है, जो गाना गाने वाला बर्ड होता है, वो अपना हमेशा नेक्स्ट को छोड़ के चले जाता है, जो कि उसका बर्थ प्लेस होता है। बर्ड जो होता है वो एक एक नेस्ट में बर्थ लेता है, लेकिन बाद में वो उसको छोड़ के चला जाता है। इट गोज अबाउट सिंगिंग टू अट्रैक्ट इट मेट, और वो गाना गाता रहता है अपने साथी को